अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को ये हमारे पास स्टील बॉडी का इलेक्ट्रॉनिक प्राइस कंप्यूटिंग वेट स्केल है। क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है। इसको 1 ग्राम के ऊपर भी आप बहुत अच्छी एक्यूरेसी से ले सकते हैं और ये वाटर प्रूफ वेट स्केल है। तो अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग भी करूँगा और आपको इसकी कैलिब्रेशन और कंप्लीट सेटिंग में आपको बताऊँगा कि इसकी आप वज़न की सेटिंग किस तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो थोड़ा नज़दीक हो। तो जैसे ही हम बॉक्स ओपन करेंगे, ये देखें बहुत खूबसूरत ये प्लेटफॉर्म स्केल है, स्टील बॉडी के अंदर है, वाटर प्रूफ है। इसको जब सबसे पहले आप इसका फैन देख सकते हैं, ये कंप्लीट एसएस का है, ठीक है। और इसके बाद में प्लेटफॉर्म स्केल को अंदर से निकाल लेते हैं। तो मैं साइड में कर देता हूँ। और आप ये देख सकते हैं, इसके अंदर जो है 2 कलर का डिस्प्ले है। रेड में भी आपको मिल जाएगा, इसी को आप रेड में भी चेंज कर सकते हैं और ग्रीन में भी चेंज कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं सारा वाटर प्रूफ है। यहाँ से आपने 220 से इसको चार्ज करना है। ये ऑन ऑफ का बटन है और नीचे से भी स्टील बॉडी के अंदर काफ़ी अच्छा खूबसूरत स्केल बना हुआ है और भारी प्लेटफॉर्म स्केल है। और यहाँ से जब हम ऑन करते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि ग्रीन डिस्प्ले भी है, ग्रीन भी आप देख सकते हैं। अगर यहाँ से लाइट के बटन से आप इसको चेंज करना चाहते हैं, ग्रीन पहले एक दफ़ा थोड़ा यानी लाइट हो जाएगी ताकि बैटरी आपकी चेंज हो सके, उसके बाद रेड में कन्वर्ट हो जाएगी, फिर रेड थोड़ा हल्का हो जाएगा और फिर ग्रीन में तब्दील हो जाएगी। बैटरी टाइमिंग भी इसका अच्छा है और बकाया जो इसके सारे बटन की सेटिंग है उसके ऊपर हमारी ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है, वहाँ से आप इसकी देख सकते हैं।